दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने पास पड़े हुए ख़राब मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव कैसे बना सकते हो। दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरे पास कितने ख़राब मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव पड़े हैं। ये मेरे खुद के नहीं है, मैंने अपने दोस्तों से मांगे हैं जिन्हें वो यूज़ नहीं करते हैं और अब मैं इन सभी को सही करने वाला हूँ। दोस्तों जैसे कि आपके पास अगर कोई मेमोरी कार्ड है वो कंप्यूटर में लगाने के बाद फॉर्मेट मांगता है, लेकिन जब फॉर्मेट करते हो तो अनेबल टू फॉर्मेट दिखाता है। या दोस्तों आपके पास कोई मेमोरी कार्ड है जो कंप्यूटर में सिर्फ रिमूव डिस्क जी या ऐसे कुछ शो करता है, लेकिन उसमें ना तो ओपन होता है और ना ही सॉन्ग जो है वो उसके अंदर डलते हैं, तो आप ऐसे भी मेमोरी कार्ड को बड़ी आसानी से सही कर सकते हो। और दोस्तों जैसे कि कोई मेमोरी कार्ड ऐसा होता है जिसमें जो सॉन्ग पड़े हैं ना तो वो डिलीट होते हैं और ना ही उसमें नए डलते हैं, तो दोस्तों आप ऐसे ही भी मेमोरी कार्ड को सही कर सकते हो। दोस्तों कोई करप्टेड मेमोरी कार्ड आप इस तरीके से बड़ी आसानी से सही कर सकते हो, लेकिन दोस्तों ज़रूरी नहीं इससे पूरे सभी मेमोरी कार्ड जो है वो सही हो जाए। 100 में से 80% मेमोरी कार्ड सही होने के चांस होते हैं, 20% नहीं होते। दोस्तों आपको जितने भी मेमोरी कार्ड दिख रहे हैं इनमें से 2 या 3 बनेंगे नहीं, बाकी सारे जो है वो सही हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपके पास खराब मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव पड़े हैं तो आप इस तरीके से उन्हें बड़ी आसानी से रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों आपको दिख रही है कि मेरे पास एक 80 GB की हार्ड डिस्क है, वो पड़ी हुई है खराब। दोस्तों हार्ड डिस्क रिपेयर करना भी मैं आपको बताऊंगा कि कई बार ऐसा होता है कि आप अपनी हार्ड डिस्क को पूरा फॉर्मेट करना चाहते हो लेकिन वो होती नहीं है, उसमें न्यू पार्टीशन नहीं बनता है या उसके जो पहले के जो पार्टीशन होते हैं वो डिलीट नहीं होते। तो दोस्तों मैं एक वीडियो अलग से बनाऊंगा हार्ड डिस्क के लिए कि आप हार्ड डिस्क को फॉर्मेट कैसे कर सकते हो, उसके पार्टीशन कैसे डिलीट कर सकते हो, या फिर आपके पास कोई करप्टेड या ख़राब हार्ड डिस्क पड़ी है आप उससे कैसे रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों हार्ड डिस्क का मैटर अलग है, इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों आज की वीडियो में मैं सिर्फ आपको मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव है जो वो सही करने सिखाऊंगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि मेरे पास खराब एक 80 GB की हार्ड डिस्क पड़ी है। इसे कैसे रिपेयर करते हैं मैं आपको पूरी जानकारी के साथ बताऊंगा। अगर इसका कोई वैसे हार्डवेयर में कोई पार्ट खराब है तो उस पार्ट को कैसे पता करें कि कौन सा पार्ट खराब है और उसे कैसे चेंज करें, ये भी मैं इसकी जो हार्ड डिस्क को रिपेयर करने की वीडियो बनाऊंगा उसमें आप लोगों को बता दूंगा। और दोस्तों अगर इसमें कोई वैसा ही फॉल्ट है जैसे कि फॉर्मेट नहीं होती है या डिलीट नहीं होती है या शो करता है लेकिन विंडो इंस्टॉल नहीं होती, तो ऐसी हार्ड डिस्क को मैं रिपेयर करना भी आपको बड़ी आसानी से बता दूंगा। दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरे पास बहुत से मेमोरी कार्ड पड़े हैं। मैंने आपको इसलिए ये मेमोरी कार्ड दिखा रहा हूँ ताकि आपको बता सकूँ कि किस तरह के मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव बन सकते हैं और किस तरह के मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव नहीं बन सकते। दोस्तों अगर आप मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव को रिपेयर करना सीखना चाहते हो या करप्टेड मेमोरी कार्ड को सही करना सीखना चाहते हो तो आप इस वीडियो को लास्ट तक का देखते रहिए। तो दोस्तों मैं अपने कंप्यूटर की मेन डिस्प्ले पे आ चुका हूँ। सबसे पहले मैं आपको अपना माई कंप्यूटर है वो जो ओपन करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हो कि इसमें कोई भी पेन ड्राइव नहीं लगाया हुआ है, तो मैं इसमें एक पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड लगा देता हूँ USB पोर्ट में। तो आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने अपना मेमोरी कार्ड इसमें लगाया है तो ये फॉर्मेट डिस्क मांग रहा है। फॉर्मेट डिस्क जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि आपके पास जो मेमोरी कार्ड है वो फॉर्मेट होते नहीं है और जैसे ही आप इसे फॉर्मेट करोगे तो अनेबल टू फॉर्मेट दिखा देगा। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि ऐसे पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड को आप कैसे सही कर सकते हो। तो मैं इसे आपको एक बार फॉर्मेट करके दिखा देता हूं कि ये फॉर्मेट होता भी है या नहीं होता है। तो मैं इसे फॉर्मेट टू डिस्क कर देता हूं। आप देख सकते हो कि विंडो वाज अनेबल टू कंप्लीट द फॉर्मेट, मतलब ये पेन ड्राइव पूरी तरह फॉर्मेट नहीं हुआ है और इस वजह से आप इसे ओपन भी नहीं कर सकते। इसके कई कारण हो सकते हैं, या तो ये मेमोरी कार्ड करप्टेड हो सकता है या इसमें कोई वायरस हो सकता है जिसकी वजह से ये फॉर्मेट नहीं हो सकता। तो ऐसे पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड को सही करने के लिए सबसे पहले आपको दोस्तों खराब मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव को सही करने के लिए सबसे पहले आपको अपना कमेंट सेक्शन है वो ओपन करना पड़ेगा। आप अपना कमेंट सेक्शन या कमेंट बॉक्स ओपन करने के लिए विंडो के जो स्टार्ट बटन होता है उस पर क्लिक करके और यहाँ सर्च में CMD टाइप करके अपना कमेंट सेक्शन ओपन कर सकते हो, या फिर विंडो के साथ R प्रेस करके उसमें CMD टाइप करके अपना कमेंट सेक्शन ओपन कर सकते हो। तो मैं इसमें अपना कमेंट सेक्शन ओपन कर लेता हूँ। कमेंट सेक्शन की जो विंडो है वो ओपन हो चुकी है, उसमें आपको टाइप करना है डिस्क पार्ट, प्रेस इंटर, यस। और मेरे आप देख सकते हो कि मेरे कमेंट सेक्शन
की दूसरी विंडो है जो ओपन हो चुकी है। इसमें आपको लिखना है लिस्ट डिस्क। इससे ये होगा कि आपके जो भी कंप्यूटर में हार्ड डिस्क लगी है, मेमोरी कार्ड लगा है, पेन ड्राइव लगा है, वो सब आपको शो कर देगा। और फिर जो भी आपका खराब मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव है, आप उस डिस्क को सिलेक्ट करके उस करप्टेड मेमोरी कार्ड को सही कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिस्ट डिस्क लिख देता हूँ। आप देख सकते हो कि मेरे में हार्ड डिस्क लगी हुई है 320 GB, जो कि यहाँ पे 298 GB शो कर रहा है, और एक 16 GB का खराब मेमोरी कार्ड लगा हुआ है जो कि यहाँ पे 15 GB शो कर रहा है। तो मैं यहाँ दिखा देता हूँ माई कंप्यूटर ओपन करके कि आप देख सकते हो कि वो रिमूव डिस्क जी आ रहा है। अब भी मैं इसे ओपन करूंगा तो ये फॉर्मेट मांगेगा, और जब फॉर्मेट करता हूँ तो अनेबल टू फॉर्मेट लिखा जाता है। तो आप देख सकते हो कि मैंने कोई पेन ड्राइव बदला नहीं है, ये पहले से ही खराब है। मैं इसे ओपन करके आपको दिखाऊंगा। तो मैं इसे मिनिमाइज कर देता हूं और अपने CMD पे दोबारा वापस आ जाता हूं। तो इसमें आपको जो भी आप मेमोरी कार्ड या जो भी डिस्क आप सही करना चाहते हो उसे आपको सिलेक्ट करना है। तो आपको यहां पे लिखना है सिलेक्ट डिस्क 1। अगर ये डिस्क 2 होता तो मैं सिलेक्ट डिस्क 2 लिखता, लेकिन ये सिलेक्ट डिस्क 1 है तो मैं सिलेक्ट डिस्क 1 टाइप करूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है क्लीन, फिर एंटर प्रेस करना है। आप देख सकते हो कि जो मेरी डिस्क क्लीनिंग थी वो सक्सेस हो चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ CRE क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी, फिर मैं इंटर प्रेस कर देता हूं। उसके बाद आपको यहां पे टाइप करना है एक्टिव, ACT एक्टिव, फिर इंटर प्रेस कर देता हूं। उसके बाद आपको यहां पे टाइप करना है सिलेक्ट पार्टीशन 1। ये दोस्तों बाय डिफॉल्ट 1 ही होता है। अगर आपके यहाँ पे डिस्क 2 है तो ये नहीं कि आप सिलेक्ट पार्टीशन 2, आपको यहाँ पे सिलेक्ट पार्टीशन 1 ही टाइप करना है, चाहे आपकी डिस्क 3 हो, 4 हो, 1 हो, 0 हो, कुछ भी हो, लेकिन आपको यहाँ पे सिर्फ सिलेक्ट पार्टीशन 1 टाइप करना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिलेक्ट पार्टीशन 1 और इंटर प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहां पे टाइप करना है फॉर्मेट FS बराबर FAT32 कर सकते हो, या NTFS कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे F80 FAT32 कर देता हूँ और फिर इंटर प्रेस कर देता हूँ। आप देख सकते हो कि मेरी जो डिस्क क्लीनिंग थी, फॉर्मेटिंग थी, वो इसकी चालू होनी स्टार्ट हो गई है। 0% कंप्लीटेड, अभी वो 0% या 1% भी नहीं हुई है। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे क्विक टाइप कर देते हो तो इससे फास्टली मतलब हो तो जाता है, लेकिन कभी कभी एरर आ जाता है किसी वजह से, फिर वो मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव ओपन नहीं हो पाता है। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन आपको अगर जल्दी करके देखना है तो आप यहाँ पे क्विक लिख देना। अगर आपके पास थोड़ा टाइम है तो आप इसे ऐसे भी कर सकते हो। तो इसमें देखते हैं कितना टाइम लगता है 100% तक होने में। दोस्तों इसको पूरे 100 तक होने में थोड़ा टाइम इसको पूरे 100% होने में थोड़ा टाइम लगेगा। मैं तब तक के लिए वीडियो को होल्ड पे रख देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये 20 से 25 मिनट बाद जाके 100% हुआ है। तो अब मुझे यहाँ पे CMD में टाइप करना है एक्टिवेट। उसके बाद एग्जिट। और अब मैं आपको अपना माई कंप्यूटर ओपन करके दिखाता हूँ।
और अब इसे आप देख सकते हो कि मेरा मेमोरी कार्ड जो था या वो यहाँ पे चल चुका है 14.5 GB। तो इस तरह से मेरा जो खराब मेमोरी कार्ड था वो रिपेयर हो चुका है, सही हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने वायरस आई मेमोरी कार्ड को या करप्टेड मेमोरी कार्ड को सही करके दिखा सकते हो। तो दोस्तों मैं एक और जो खराब मेमोरी कार्ड है वो लगा के दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों मैं एक और खराब मेमोरी कार्ड है वो लगा देता हूँ इसमें। आप देख सकते हो कि ये भी फॉर्मेट डिस्क यानी कि फॉर्मेट मांग रहा है। आपको क्या करना है कि इसे कैंसिल करके फिर से विंडो के साथ R की प्रेस करके CMD टाइप करके CMD कमेंट सेक्शन ओपन करना है। और यहाँ पे आपको वो वाला डिस्क पार्ट ना टाइप करके आपको यहाँ पे टाइप करना है फॉर्मेट। उसके बाद आपको जिस भी ड्राइव को फॉर्मेट करना है कि जैसे कि आप देख सकते हो कि ये G ड्राइव है और ये E ड्राइव है। आपको जिसको भी फॉर्मेट करना है आप वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि G टाइप करके ये डबल डॉट लगा देना और फिर मैं इंटर प्रेस करता हूँ। तो फिर ये आपसे पूछ रहा है इंसर्ट द न्यू डिस्क फ्रॉम ड्राइव G, प्रेस इंटर द व्हेन। ये फॉर्मेट करने के लिए बोलता है, तो आप यहाँ से फिर से इंटर प्रेस करने के लिए आपसे बोलेगा। आप इंटर प्रेस करके अपने इस मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर सकते हैं। अगर ये इस तरीके से रिपेयर नहीं होता है तो आप उस तरीके से उसे रिपेयर कर सकते हो डिस्क पार्ट के जरिए, जैसे कि तरीका मैंने आपको पहले बता दिया है। क्योंकि किसी मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव को इस तरीके से भी सही किया जा सकता है। तो मैं इसलिए आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये तरीका काम करता भी है और कभी कभी नहीं करता भी है। तो मैं इंटर प्रेस कर देता हूँ। तो दोस्तों आप इसमें भी देख सकते हो कि 0% कंप्लीटेड, तो इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा पूरा होने में। लेकिन दोस्तों अब मेरे पास आधे घंटे तक का जो टाइम था वो है नहीं। तो दोस्तों इसको पूरा होने में टाइम लगेगा, आधा से 20-25 मिनट लग सकते हैं 16 GB के पेन ड्राइव में। वो जितना बड़ा आपका मेमोरी कार्ड का साइज होगा उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो दोस्तों इस तरीके से भी आप अपने ख़राब मेमोरी कार्ड को जो फॉर्मेट मांगते हैं लेकिन हो नहीं पाते, उनको इस तरह से फॉर्मेट करके सही कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और नहीं लगी तो डिसलाइक करना। दोस्तों कम से कम इस वीडियो को 500 लाइक तक तो पहुंचा ही देना। तो दोस्तों अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप हार्ड डिस्क को कैसे रिपेयर कर सकते हैं। बाय चांस आपके हार्ड डिस्क के पार्टीशन डिलीट नहीं होते, फॉर्मेट नहीं होते विंडो डालते टाइम, उन्हें किस तरह से डिलीट कर सकते हो, किस तरह से फॉर्मेट कर सकते हो। तो वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। ऐसे ही बहुत सारी ट्रिक्स सीखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ और नए फंडे के साथ। दोस्तों ये 100% कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन मैं इसे यहीं पे है जो वो बंद कर देता हूँ क्योंकि मेरे पास आधे घंटे का टाइम अब नहीं है।